बारिश का नज़ारा ले रहे हैं। बहुत अच्छे से बारिश हो रही है, बहुत ज़्यादा अच्छे से। देखो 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 देखो। हमारा वाइपर भी डूब गया बारिश में। देखो फ्रेंड्स, कितनी बारिश हो रही है ना। देखा, मैंने सोचा आप लोगों के साथ बारिश शेयर कर लेते हैं। कपड़े अभी धो के डाले थे और बारिश इतनी तेज हो गई। देखिए देखा कितनी बारिश हो रही है। फ्रेंड्स, हम आज डाल लेते थोड़ा सामान खत्म हो चुका था। अब हमने सोचा कि सामान भर लेते हैं, तो अभी हम सामान डाल दें। छोटे डब्बे में डालना। मुझे नहीं पता। सामान क्लोज कर लेती हूँ और थोड़ा सामान पैक वगैरह कर लेती हूँ। तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, एक नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।